हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं मिंदा इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल की ओर से। तो आज की जो वीडियो है वो केव कंपनी के LA 400 मॉडल के एम्पलीफायर के ऊपर है। तो ये वाला एम्पलीफायर हमारे पास आया हुआ है रिपेयरिंग होने के लिए। तो कस्टमर ने बोला भी इसमें प्रोटेक्ट की लाइट आ जाती है बार बार। तो अभी क्या करते हुए मैंने चैनल 1 में सिग्नल इनपुट दे दिया और चैनल 1 में मैंने स्पीकर भी कनेक्ट कर दिया। तो करते हैं इस एम्पलीफायर को ऑन। मैंने सीरीज में कनेक्ट किया हुआ है। तो पहले सीरीज का बल्ब फुल ग्लो हुआ, धीरे धीरे कम हो चुका है। तो अभी हमारा ये एम्पलीफायर एक्टिव मोड पे आ चुका है। तो छोड़ते हैं चैनल 1 का सिग्नल। तो चैनल 1 तो हमारा प्रॉपर काम कर रहा है। तो क्या करते हैं, अभी चैनल 2 में स्पीकर कनेक्ट कर दिया मैंने। तो अभी छोड़ते हैं चैनल 2 की वॉल्यूम। तो चैनल 2 की आप वॉल्यूम देख सकते हो, अभी बहुत ही कम वॉल्यूम आ रही है, वो भी फटी फटी आ रही है। तो देखते हैं अभी क्या प्रॉब्लम है इसमें, क्या दिक्कत है। खोलते हैं पहले इसको, खोल के फिर आपको बताते हैं। तो अभी हमने इस वाले एम्पलीफायर के कैप को उतार लिया है। तो अभी आप देख सकते हैं अभी इसकी जो कंडीशन है बिल्कुल ओके है, क्योंकि ये वाला मॉड्यूल तो चैनल ए का तो चल रहा था। तो चैनल बी में भी कोई दिक्कत नहीं है, तो ये भी कहीं से जला जुला नहीं है। तो देखते हैं अभी कहीं कोई वोल्टेज मिसिंग तो नहीं है। बाकी इसके सभी कनेक्टर भी लगे हुए हैं, सब कुछ ओके है। कहीं से भी जला नहीं है, फटा नहीं है, कोई कैपेसिटर भी नहीं फटा इसका, कोई रेजिस्टेंस भी नहीं जली हुई, कोई वायर भी नहीं जली, कोई ट्रांजिस्टर भी ब्लास्ट नहीं हुआ, सभी ओके है। तो क्या करते हैं, अभी इसको पहले मॉड्यूल को निकालते हैं बाहर, सभी वोल्टेज चेक करते हैं, फिर आपको बताते हैं अभी इसमें हमको क्या प्रॉब्लम मिली, तो क्या दिक्कत है, तो आपको बताते हैं। तो दोस्तों, जब हमने इसको अच्छे से डायग्नोस किया तो इसकी सभी वोल्टेज ओके थी, वोल्टेज का कोई चक्कर नहीं था। जो इसकी केव के एम्पलीफायर में प्रॉब्लम आती है वो ये जो ड्राइवर ट्रांजिस्टर दोनों साइड में लगे होते हैं 5200 और 1943, इसको ड्राइव करवाने के लिए जो वोल्टेज की जरूरत होती है वो मिड रेल की वोल्टेज से ये ड्राइव नहीं करवाया जाता, इसको हाई रेल की वोल्टेज से ड्राइव करवाया जाता है। तो इसको हाई रेल की वोल्टेज सप्लाई देने के लिए यहाँ पे 1 ओम 5 वाट की दोनों साइड में रेजिस्टेंस दी जाती है, फ्यूजेबल। तो उसमें क्या था भी, ये जो 5200 साइड में प्लस की वोल्टेज की जो रेजिस्टेंस थी वो इसकी जली हुई थी। तो उससे क्या हुआ, अभी ओपन हो चुकी थी रेजिस्टेंस। ओपन होने की वजह से यहाँ पे जो ड्राई वोल्ट की जगह पे वोल्टेज नहीं पहुंच रही थी, तो उसकी वजह से इसको, ये हमारी ड्राई वोल्ट नहीं बन रही थी, ड्राइवर ट्रांजिस्टर को वोल्टेज ना मिलने की वजह से। तो जिससे हमारा एम्पलीफायर ऑपरेट नहीं हो रहा था एक साइड से, अभी तो वो फटी फटी आवाज़ दे रहा था। तो एक बार आपको क्या करता हूँ, इस एम्पलीफायर को एक बार आपको ऑन करवा के दिखा देता हूँ। तो जो अभी एक्टिव नहीं हुआ, जैसे एक्टिव होता है आपको बताता हूँ। ये एक्टिव हो चुका है। तो मल्टीमीटर की मैंने जो प्रोब है वो ग्राउंड पे लगा दी है, और आप मल्टीमीटर की स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। तो अभी इस साइड में आपको चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पे आपको हाई रेल की -130 वोल्टेज मिल रही होगी, और दूसरी साइड में अगर आपको चेक करवाऊँ तो वहाँ पे अभी 131 की वोल्टेज आ चुकी है। तो इसमें ये वाली दिक्कत थी, तो उसकी वजह से ये एम्पलीफायर हमारा अच्छे से काम नहीं कर रहा था। एक बार आपको मास्टर उठा के भी दिखा देते हैं, चैनल 2 की अभी परफॉर्मेंस क्या है। तो ये हमारा एम्पलीफायर जो है सक्सेसफुली काम कर रहा है। ऐसे कई बार क्या होता है, माइनर से फॉल्ट होते हैं, अगर आपको अच्छे से इसको डायग्नोस करना आता है तो अब आपको रिपेयरिंग करने में कोई भी दिक्कत नहीं हो सकती। तो ऐसे छोटे छोटे फॉल्टों को अगर आप अच्छे से डायग्नोस करते हो, अच्छे से नॉलेज है आपको, तो तभी आप इसके ऐसे फॉल्ट निकाल सकते हो। तो बाकी आपको जो हमारी जो फॉल्ट निकालने की वीडियो कैसी लगी, आप हमारे चैनल के साथ ऐसे ही जुड़े रहें। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, और हमारे चैनल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एम्पलीफायर रिपेयरिंग के ऊपर वीडियो डाल दी गई है, तो आप उनको भी देख सकते हो, आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहेगा। तो बाकी आप हमारी ऐसे ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें, और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। थैंक यू।